Good morning, student. Now open your English book. Lesson 5 The Happy Field. Student, आपने देखा हमने हैप्पी फील्ड का आधा चैप्टर रीड कर चुके हैं ना। उसमें हमने क्या क्या आपको समझ में आया कि फील्ड कैसा था, फिर बाद में उसको कैसा फील हुआ, उसने कैसे अपने आप में एक होलो बनाया, फिर उसमें कौन कौन आए, काऊ आई, डक आए, है ना। वो उसमें क्या करने लगे थे, लैंड करने लगे थे। अब हम आगे की स्टोरी पढ़ते हैं, ठीक है। लेट्स स्टार्ट। दिस मेड द फील्ड वेरी हैप्पी। इससे मैदान बहुत खुश हुआ। He was pleased to hear the moos of the cows, the quicks of the ducks, and the honks of the geese too. वह गायों के बोलने से, मूस करने से, और डक के क्विस करने से, गीस के हॉन्क करने से काफ़ी खुश था। He loved his new friend. वह अपने नए फ्रेंड को पा करके बहुत खुश था। वह उनसे बहुत प्यार कर रहा था। कौन कर रहा था? फील्ड। After a while he felt that the sun was too hot in the daytime. कुछ समय बाद उसने महसूस किया कि इस दिन में सूरज बहुत गर्म था। The sun is shining down from the blue sky for many hours now, thought the flat field. वो जो फील्ड था उसने सोचा कि सूरज कई घंटों के लिए नीले आकाश के नीचे चमक रहा है। So he pushed the earth on the hump till it became a hill. इसलिए उसने पृथ्वी को अपने कुबड़ पर तब तक धकेला जब तक कि वह पहाड़ी न बन जाए। Then trees started to grow on the hill. इसके बाद पेड़ क्या होने लगे? ग्रो करने लगे। किसमें? हिल में, बढ़ने लगे। ठीक है। After a while, pretty green leaves ग्रो ऑन ऑल द ब्रांचेस। और कुछ समय बाद उस पेड़ पर ग्रीन लीव्स क्या करने लगी? ग्रो करने लगी, बढ़ने लगी उसकी शाखाओं पर। किसकी? ट्रीज की। द शेडी ट्रीज कीप्ड द फील्ड्स हिली हैड मच कूलर। छायादार पेड़ों ने मैदान की पहाड़ी के सिर को बहुत ठंडा रखा। किसको ठंडा रखा? पहाड़ी को। But as soon as the trees come up on the hill, a little land appeared nearby. लेकिन जैसे ही पेड़ पहाड़ी पर आए, पास ही एक छोटी सी गली दिखाई दी। The lake cried river. लेक रोते हुए बोला नदी। एंड रन टूवर्ड द लैंड एंड केप्ट ऑन रनिंग ऑल द वे टू द सी। और दौड़ते हुए मतलब तेज़ धारा में बहते हुए कहाँ मिल गए? समुद्र में मिल गए। वेरी क्विकली लिटिल फिश स्विम अप द रिवर टू लिव विद द डक एंड द गीज। बहुत जल्दी वहाँ पर छोटी सी मछली तैरने लगी और वहाँ रहने लगी। और कौन रहने लगे उनके साथ? डक एंड गीज। When it rained, the sun painted rain down rainbow in the sky. जब बारिश शुरू हुई तब सूरज ने आसमान में क्या बनाया? रेनबो बनाया। The field loved those rainbow. मैदान उन रेनबो से प्यार करता था।
After a while, he decided that he wanted his own rainbow. थोड़ी देर बाद उसने फैसला किया कि किसने फैसला किया? फील्ड ने, कि वह अपने खुद का इंद्रधनुष बनाएगा. So the field squeezed the grass. इसलिए उसने फील्ड की जो घास थी उसको दबाया, प्रेस किया. Squeezed means pressed from all sides. He squeezed until flowers come out of the grass in the colors of the rainbow. कुछ समय बाद उसमें क्या आने लगे? फ्लावर्स आने लगे, जो कलरफुल थे. कैसे थे? रेनबो टाइप्स. The flowers brought pretty little butterflies. फ्लावर्स के आने के बाद वहाँ पर छोटी छोटी लिटिल क्या आने लगी? बटरफ्लाइज आने लगी, तितलियाँ आने लगी. हाउ डिलाइटेड द फील्ड वाज. अब मैदान देखो कितना खुश था. जस्ट देन अ क्वीन बी buzzed by with all her buzzy bees. तभी एक रानी मधुमक्खी ने अपने सभी मधुमक्खियों के साथ गुलजार किया. They took the nectar from the flower and made sweet honey. उन्होंने फ्लावर्स में फूलों से प्रकृति ली. किनसे ली? किन्होंने ली? मधुमक्खियों ने फूलों से रस लिया और एक स्वीट शहद बनाया. This is how that flat field become beautiful and loved happily ever after. इस प्रकार वह सपाट फील्ड खूबसूरत हो जाता है और प्यारा लगता है और हमेशा खुश रहता है.